में मचा दिया है हाहाकार, सबसे खतरा बड़ा है लफड़ा। जनता जागर हो सावधान, सुनाओ जी जनता सुनाओ जवान। सर्दी खांसी नाक का बहना, श्वसन क्रिया में हो परेशान, ऐसा इसका मुख्य है लक्षण। डरो नहीं रहो सावधान, सावधानी ही सबकी सुरक्षा। चीन देश से निकला आया कोरोना वायरस, इसका नाम जगह जगह है इनका चर्चा। वैज्ञानिक भी है हैरान, अमेरिका में इमरजेंसी। दुनिया कांप उठी है इनसे, अलर्ट हुई है हिंदुस्तान। मचा है दुनिया में कोहराम, कई देशों में जा चुका है। आतंकवाद से भी गहरा है कोरोना वायरस का अत्याचार, चीन देश में फैल चुका है। इसका इलाज नहीं फिलहाल, सावधानी ही सबकी सुरक्षा। अंडा मांस मिठाई और ठंडा नहीं करो ऐसा जलपान, बच्चों को भी नहीं खिलाएं। खान पान में रखना ध्यान, भीड़ जगह जब हो इंसान। मुंह में मास्क रखाओ जी बांध, डरो नहीं मत हो परेशान। साबुन से ही हाथ को धोना, अपनी सुरक्षा कर लो भाई। जब हो पीड़ा सिर में भारी, सर्दी खांसी और होए बुखार, स्वास्थ्य केंद्र पर चेकअप कराओ। अपना भी है हक अधिकार, जागरूक रहो सब देश के जनता। डट के करना है मुकाबला, डरो नहीं तुम है इंसान, सावधानी ही सबकी सुरक्षा। कोरोना वायरस झमेला है, अब इसे है जड़ से मिटाना। सबसे खतरा बड़ा है लफड़ा, जनता जागर हो सावधान। सबसे खतरा बड़ा है लफड़ा, जनता जागर हो सावधान। डट के करना है मुकाबला, डरो नहीं तुम है इंसान। डट के करना है मुकाबला, डरो नहीं तुम है इंसान। C-Log Digital Recording Studio, Cordoba. Contact number 9907111921.